Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Good morning, my dear students of class 6. I hope you all are fine. Now, my dear student, today we are going to start our new topic, slow dance, English literature working. As we have already done its reading explanation, its words, meaning and question as well. Now, today we are going to start reference to the context, summary and its central idea. Okay? So these work we have to attempt in the copy. So before starting it, everyone please take out the copies. Yes, everyone, have you taken out the copies? Very good. Now, my dear student, open the new page as we are going to start the reference to the context. Write down the heading on the header. Okay, after that you have to write down the line. What is the line is? Read these lines from the poem and then answer the questions. Okay? Now the sentence number one is here. Ever lost touch, lets a good friendship die. ठीक है? तो यहाँ पर ये जो stanza, ये जो आपका first sentence है, stanza से जो लिया गया है आपके poem slow dance से, there are the question related to the sentence. You have to answer it. आपने इसको answer करना है. You have to write down the question number A, and then you have to write down the answer which is given below. Is that clear? What is the question number A? What does lost touch means? यानी कि lost touch means का मतलब क्या है? So what is the answer? Answer क्या है? Stop communicating. Lost touch का मतलब होता है जब आप किसी चीज से बातचीत खत्म कर दें या रोक दें तो उसे कहा जाता है lost touch. Now what is the sentence number B? आपका जो sentence number B यानी कि question है sentence का वो क्या है? What other reasons does the poet give to show how a good friendship might die? So what will be the answer? If we get too busy to call and talk to our friends, अगर हम अपने दोस्तों से बातचीत खत्म कर देंगे या अगर हम उनको time नहीं देंगे तो definitely आपकी अच्छी जो दोस्ती है या friendship है वो खत्म हो जाती है. Okay, my dear students, so you get the point. Actually, what the poet wants to say, poet कहना क्या चाह रहा है, I hope आपको idea हो गया होगा. Now look at the sentence number 2. अब आप sentence number 2 को देखिए, उसमें क्या लिखा है. When you worry and hurry through your day, it is like an unopened gift. ठीक है, यानी कि जब आपको बहुत ज़्यादा जो है फिकर हो या जल्दी पड़ी हो अपने दिन के हवाले से, और मतलब वो इस तरीके से है कि आपने अपने दिन को सही से नहीं गुजारा और आपका कोई ऐसा गिफ्ट है जो मिस हो गया. सो व्हाट इज़ द क्वेश्चन नंबर ए रिलेटेड टू सेंटेंस? आपका जो सेंटेंस से रिलेटेड क्वेश्चन है वो क्या है? व्हाट अदर एग्जांपल्स डज द पोइट गिव ऑफ हरिंग? ठीक है, यानी कि वो और कौन सी एग्जाम्पल्स दे रहा है हरी यानी कि जल्दी के हवाले से? तो द आंसर्स आर हियर. आप यहाँ पर आंसर देख सकते हैं, आंसर नंबर टू सेंटेंस का. Not stopping to hear the reply when you ask. ठीक है, यानी कि आप जब किसी कोई आपसे कोई बात कर रहा हो या आपसे कोई पूछ रहा हो तो आप उसको जो है ना सुनना ना छोड़ें या रिप्लाई ना करें. How are you? Not spending time with friends and loved ones and not spending leisure time doing fun things. ठीक है, यानी कि आप ना छोड़ दें अपना टाइम अपने दोस्तों के साथ गुजारना, या फिर आप ऐसा ना करें कि आप अपना जो फारिग टाइम है वो फन एक्टिविटीज़ में ना गुजारें. ठीक है, सो दैट इज़ वेरी रूड विद योर सेल्फ. आप अपने लिए ही जो है वो गलत करेंगे अगर इस तरह से होगा तो. ठीक है, नाउ व्हाट इज़ द पॉइंट नंबर बी क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर टू जो है वो कौन सा है सेंटेंस, सेकेंड सेंटेंस का? व्हाट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट टू द पॉइंट देन गेटिंग देयर इन अ हरी? ठीक है, What is actually the meaning of that question? इस question का मतलब है क्या according to the poet? What is more important? यानी कि सबसे ज़्यादा अहमियत क्या रखता है poet के लिए? Getting there in a hurry, यानी कि जल्दी में किसी point पर reach करने से ज़्यादा important उसके लिए क्या रखता है? So the answer is here below. The fun of the journey, यानी कि किसी भी सफ़र का जो fun है, जो मज़ा है, वो उसके लिए ज़्यादा important रखता है बजाय इसके कि जल्दी से वो एक मकाम पर पहुंच जाए. ठीक है, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव, व्हाट कंप्लीट्स द सिमिली? इट इज़ लाइक एन अनओपन गिफ्ट.
ठीक है, यानी कि ये एक सिमली है, आपने तश्वी देनी है और आप उसको कैसे कंप्लीट करेंगे ये आपकी पोम से ही लिया गया है। सो ये बिल्कुल इसी तरीके से है जैसे कि अन ओपन गिफ्ट, ठीक है, तो इससे क्या मैच कर रहा है, थ्रोन अवे, यानी कि आपने एक ऐसा गिफ्ट जो कि खोला भी नहीं और उससे पहले ही आपने उसको थ्रो कर दिया, कहीं दूर फेंक दिया। सो दैट इज़ द आंसर ऑफ ऑप्शन नंबर बी सी। ओके माय डियर स्टूडेंट्स, नाउ एवरीवन ओपन द न्यू पेज, वी आर गोइंग टू स्टार्ट द समरी एंड इट्स इंट्रोडक्शन। एज यू कैन सी ऑन द स्क्रीन एज वेल, द फर्स्ट आई हैव रिटन इंट्रोडक्शन फॉर यू। द पोइट वॉज बॉर्न July 20th, 1952। ठीक है, जो पोइट है वो पैदा हुए हैं 20th July 1952 की बात है ये। ही वॉज चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट फॉर द सेंटर स्टोन फ्रैंक ल्यूटन सेंटर। ठीक है, वो एक साइकोलॉजिस्ट हैं जो कि ल्यूटन सेंटर के हैं और वहाँ पर वो अपनी वर्क अपनी सर्विसेज को सर अंजाम दे रहे थे। ही वॉज अ पब्लिशर, ऑथर एंड राइटर। वो पब्लिशर भी हैं, राइटर भी थे और ऑथर भी थे। ओके, सो व्हाट इज़ द समरी ऑफ द पोम। अब आप देखिए पोम के जो समरी है एक्चुअल में वो क्या है। द पोम इज़ अबाउट एंजॉयिंग लाइफ व्हाइल यू हैव इट, ठीक है, एंड टू नॉट वरी, यानी कि ये जो पोम है उसमें वो कहता है कि ज़िंदगी जो है वो खुशी का नाम है, उसको इन्जॉय करें, उसमें कोई परेशानी का आप जो है मुजाहरा, लाइफ को इन्जॉय करें, परेशानियों में ना गुजारें। ठीक है, जस्ट गो थ्रू द डे इन्जॉइंग इट बिकॉज वन डे यू विल लूज इट। ठीक है, यानी कि आप अपने दिन को ऐसे गुजारें, अच्छे तरीके से उसको इन्जॉय करें, क्योंकि ये जो दिन गुजर जाएगा ये आपको दोबारा वापस नहीं मिलेगा। सो द पोम इज़ टेलिंग द रीडर्स दैट वी शुड नॉट हेट आर लाइफ एंड वी शुड जस्ट इन्जॉय इट बिकॉज इट वर्थ इट। यानी कि हमें जो पोएम है वो ये बता रही है, इस पोएम के थ्रू हम ये आइडिया जो है वो लगा सकते हैं कि हमें पोइट ये कहना चाहता है कि आपकी जो ज़िंदगी है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, अपनी ज़िंदगी से नफरत ना करें बल्कि इसको इन्जॉय करें, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है, ये एक बार ही मिलती है। सो इसको अपनी जो है भरपूर इन्जॉयमेंट के साथ इसको स्पेंड करें ताकि आप इसको हमेशा याद रखें, क्योंकि जो वक्त गुजर जाएगा वो दोबारा नहीं आएगा। सो दैट इज़ द समरी ऑफ दैट पोएम। ओके, द लास्ट वी हैव टू डू द सेंट्रल आइडिया ऑफ द पोम। ओके, सो यू हैव टू ओपन द न्यू पेज, राइट डाउन द हेडिंग ऑफ द सेंट्रल आइडिया। लेट्स स्टार्ट राइटिंग द सेंट्रल आइडिया। ओके, सो आई एम गोना रीडिंग इट। द थीम ऑफ दिस पोम इज़ स्ट्रॉन्ग एंड एविडेंट थ्रू ईच लाइन। ठीक है, यानी कि ये जो पोम है इसका जो मैसेज है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ठीक है, अगर हम इसको अंडरस्टैंड करें तो ये हर जो लाइन है वो एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज डिलीवर कर रही है। इन माई ओपिनियन द ऑथर इज सेइंग दैट एज इंडिविजुअल्स वी शुड ट्राई टू टेक टाइम टू इन्जॉय ईच डे ऑफ आवर लाइफ, वी शुड ट्राई नॉट टू रश एंड वरी थ्रू लाइफ, इंस्टेड वी नीड टू स्टॉप एंड स्मेल द रोजेस। ठीक है, यानी कि वो ये कहता है कि जो लाइफ है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, ऑथर हमें ये बताना चाह रहा है कि इसको अच्छे तरीके से इन्जॉय करें और अपना टाइम बर्बाद ना करें, अपनी ज़िंदगी को इन्जॉय करें, जो दिन गुजर जाएगा वो दोबारा वापस नहीं आएगा, तो अपने हर दिन को इन्जॉय करें, अपनी लाइफ को इन्जॉय करें और कोशिश करें कि जल्दी ना करें, जल्दी के चक्कर में आप अपने जो हैं लाइफ की छोटी छोटी इन्जॉयमेंट्स को ना छोड़ दें, अपने आप को थोड़ा सा ब्रेक दें, रुकें, आप जो है खूबसूरती को महसूस करें। यहाँ पर उसमें देखें एक सेंट्रल आइडिया में मैंने एक छोटी सी चीज़ मेंशन की है, स्मेल द रोज़ेस, यानी कि अपने आप को टाइम दें और रोज़ेस की गुलाबों की खुशबू को महसूस करें। यहाँ पर ये इसलिए लिखा है कि ज़िंदगी की छोटी छोटी खुशियों को महसूस करें। ठीक है, सो दैट इज़ द सेंट्रल आइडिया ऑफ द पोम प्रोडांस। आई होप यू विल एंजॉय द लेक्चर। You have to do it in the copy with very neat and clean handwriting. I hope you will do it as soon as possible. Apna bahut khayal rakhiyega, inshallah we will meet soon again with the next lecture. Till then take care. Allah Hafiz.